अमेरिका में हाई प्रेशर वॉशिंग का काम बहुत ही डिमांड में रहता है और बहुत ही अच्छा पैसा भी उसमें बनता है। एक्सपीरियंस वर्कर हाई प्रेशर वॉशिंग में $27 एक घंटे का बनाता है और अगर इसको हम इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करते हैं तो $27 होता है 2241 रुपये। और अगर आप नए नए काम इसको सीखना चाहते हो तो उसमें भी आपको $18 एक घंटे की सैलरी मिलती है, जो कि इंडियन रुपीस में बनता है 1494 रुपीज़। तो जो लोग बोलते हैं अमेरिका में काम नहीं है, मैं उनको बोलता हूँ आपको मेहनत करनी नहीं है। हाई प्रेशर वॉशिंग काम करने के लिए इंग्लिश की ज़रूरत नहीं है, आपको मेहनत करनी आनी चाहिए और मशीन्स को ऑपरेट करना आना चाहिए। इसके ऊपर मैंने प्रॉपर एक वीडियो बनाई है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके वो लिंक चेक कर सकते हो और वीडियो को पूरी देख सकते हो। ये है अमेरिका।